हाय फ्रेंड्स, वेलकम टू माय चैनल लव योर सेल्फ 107। फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो में आपके साथ शेयर करने वाली हूँ सर्दी खांसी का एक घरेलू नुस्खा। बहुत ही ईजिली ये घर पे प्रिपेयर हो जाता है और बहुत ही ज़्यादा इफ़ेक्टिव होता है। दोस्तों, मैं आपको बताऊँगी कि इसे कैसे बनाना है, तो चलिए देखते हैं इसे कैसे बनाना है। ये हमने अदरक ले लिया है और ये गुड़ ले लिया है। चलिए अब इसे बनाना शुरू करते हैं। ये हमने अदरक को छील के रख लिया है। अब हम इसे कद्दूकस कर लेंगे। ये हमने अदरक को कद्दूकस कर लिया है। हमने पैन को गैस पर रख दिया है। अब हम पैन को थोड़ा सा गर्म होने देंगे। उसके बाद हम इसमें देसी घी ऐड करेंगे। ये देसी घी हमने पैन में ऐड कर दिया है। अब हम देसी घी को पिघलने देंगे। जैसे ही घी पिघल जाएगा तो जो हमने अदरक को घिस कर रखा है वो हम इसमें ऐड कर देंगे। तो आप देख रहे हैं घी जो है पिघल रहा है। तो घी हमारा पिघल चुका है। अब हम इसमें हमने जो अदरक कद्दूकस करके रखा था वो ऐड कर देंगे और इसको 1-2 मिनट ही भूनना है, ज़्यादा नहीं भूनना हमें। 1-2 मिनट इस तरह से चलाते हुए भून लेंगे और फिर हम इसमें ये गुड़ ऐड करेंगे। गुड़ को हमने टुकड़ों में कर लिया है ताकि ये ईज़िली गल जाए। तो हम गुड़ को अब पैन में ऐड कर देंगे और इसमें हल्का सा पानी ऐड करेंगे। पानी हम इसलिए ऐड कर रहे हैं ताकि जो गुड़ है जल्दी घुल जाए, ईज़िली घुल जाए। और इसे इस तरह से चलाते रहेंगे बीच बीच में। अब इसे तब तक पकाना है जब तक हमारा गुड़ जो है पूरी तरह से पिघल ना जाए। तो आप देख रहे हैं गुड़ जो है पिघलना शुरू हो गया है। बस आपको इसे चलाते रहना है बीच बीच में ताकि ये जले ना, और इसे एंड तक पकाना है। जब गुड़ हमारा पूरी तरह पिघल जाएगा तो समझ लीजिए हमारा नुस्खा जो है बनकर तैयार हो जाएगा। तो इस तरह से आप इसे चलाते रहें। सो फ्रेंड्स, आप देख रहे हैं लगभग गुड़ जो है पिघल ही चुका है। दोस्तों, हमने इसमें गुड़ और अदरक ऐड किया है। गुड़ और अदरक दोनों की ही तासीर जो होती है गर्म होती है और ये हमारी बॉडी को गर्म रखता है, जिससे ये हमें सर्दी खांसी में बहुत ज़्यादा आराम पहुंचाता है। आप इसे एक बार ज़रूर ट्राई करिएगा, आपको इसका फ़ायदा ज़रूर महसूस होगा पहले इस्तेमाल से ही। दोस्तों, अदरक और गुड़ हमारे डाइजेस्टिव सिस्टम को भी अच्छा रखता है और वैसे भी अगर आप खाना खाने के बाद गुड़ खाते हैं तो आपका जो भोजन है वो अच्छे से डाइजेस्ट हो जाता है और गुड़ जो है हमारे खून को भी साफ़ करता है। तो इसके अनेकों फ़ायदे हैं। लेकिन दोस्तों, अगर आपको खांसी है या सर्दी हो गई है तो ये आपको बहुत ज़्यादा फ़ायदा करेगा। ये गर्म होता है जिससे आपकी बॉडी क्या होगी, गर्म रहेगी। तो फ्रेंड्स, अगर आपको खांसी है तो आप इस नुस्खे को ट्राई ज़रूर करना और मैं आपको गारंटी देती हूँ कि आपको 100% लाभ मिलेगा इससे और आपकी खांसी में बहुत ज़्यादा आराम मिलेगा एक बार खाने से ही। सो फ्रेंड्स, हमारा ये घरेलू नुस्खा बनकर तैयार है। तो चलिए, आपको इसे गरम गरम नहीं खाना है, हल्का सा इसे ठंडा होने देंगे, फिर उसके बाद आपको इसे खाना है। रात को आप जब इसे खाएं तो खाना खाने के बाद खाएं और इसे खाने के बाद पानी ना पिएं। आप इसे दिन में 2 बार भी खा सकते हैं, मॉर्निंग में और रात को खाना खाने के बाद। सो फ्रेंड्स, अगर आपको मेरी ये वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज़ इसे लाइक ज़रूर करना और अगर आपको सर्दी खांसी है तो इस नुस्खे को ट्राई ज़रूर करना और कर देना मेरे चैनल को सब्सक्राइब। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए हंसते रहिए, मुस्कुराते रहिए और देखते रहिए मेरा चैनल। थैंक्स फॉर वॉचिंग, बाय बाय।